अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? तो चैनल तो आज मैं आई हूँ अपने बेटे को लेके बर्ड पार्क में। तो यहाँ का पार्क दिखाती हूँ। यहाँ पे तरह तरह के परिंदे हैं। तो आजू साहब इनको देख के बहुत हैप्पी होते हैं। तो आप देखें और देखना। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। आपको इतनी यहाँ की पहचान हो गई है ना, वो आते ही आजू साहब स्टार्ट हो जाते हैं। ओए मैकवा, ये ऊपर लिखा है ग्रीन विंग। किधर जा रहे हो? हाँ जी, वो हम जा रहे हैं। अब टिकट लेंगे हम तो टिकट आ जाएगी। जी हमने अपनी टिकट ले ली है। अच्छा इधर दिखाओ। आपके यहाँ दिखाओ जरा, इधर शो करो। अच्छा उधर से दिखाओ। हमने फ्रंट से दिखाओ ना। इधर से दिखाते हैं। तो हमने दो अपनी टिकट्स लेनी है और अब हम इधर से आएंगे। वो देखो कितने खूबसूरत डाक हैं। आजू साहब को बड़े पसंद है डाक। कितने मल्टी कलर हैं ये। आजू साहब क्या कह रहे हैं? क्या कर रहे हैं? चलो आ जाओ। अच्छा वो देखो पीछे, ये डक का बेबी है। हाँ, ओह ये देखो छोटा सा डक का बेबी है। आजू साहब चलो आ जाओ, आ जाओ आगे भी। क्या सब वो देखो आगे उसके पास चलते हैं। यहाँ पे तो तरह तरह के बर्ड्स की वो इतनी प्यारी प्यारी सी आवाज़ें आ रही हैं कहीं कहीं से। अब हम आपको हर तरह का बर्ड यहाँ पे दिखाएंगे। ये देखिए इधर भी डक बिजी हैं पानी में और इस तरफ भी कोई बैठा हुआ है, छाया में बैठा हुआ है कोई वो। ये देखिए कितने बड़े बड़े डक हैं यार, कितने खूबसूरत हैं ये, कितने हसीन लग रहे हैं। और वो देखे पानी में भी कितने प्यारे लग रहे हैं चलते हुए। और ये मैकवा, ये मल्टी विंग मैकवा, ये ग्रीन। ये देखो कितने हसीन लग रही हैं, कितने खूबसूरत। कितने इनके खूबसूरत कलर हैं। आजिल भी इनकी तरह आवाजें निकाल रहा है कहाँ करने की। कोई सो रहे हैं डक, कोई ये देखो वो हैन भी है। आजिल ये हैन नहीं है, ये कुछ चकोर किस्म की है। या मोर है, मोर है, मोर है, मोर उसका है। बेबी है ना मोर का। इसके पर कटे हुए हैं, ये मोर है। चलो चलो आ जाओ। देखो बहुत सारे बच्चे आए हुए हैं। चलो आ जाओ, आ जाओ। ये देखो ये पैरेट हैं ग्रीन वाले तोते। आजम उनसे बातें कर रहा है। चलो आओ आजू साहब। ये ग्रेट क्रेसो है। ये बहुत प्यारा। हाँ जी, ये ग्रेट क्रेसो है, ये भी बर्ड है। ये तो डक है ना, और वो सामने पैरेट है। ये तो पैरेट है ना यार, ये उनका घर है ना, उस बनाया हुआ उन्होंने। चलो आ जाओ, नेस्ट है उनका, इसको बोलते हैं नेस्ट। हाँ जी, खाना उनको देते हैं ना यार। चलो आ जाओ। खाना खा रहे हैं। पीको क्या? मुड़ गया
वो आजिल से कहा, ओ आजिल से पकड़ने की कोशिश कर रहा है। लंबी लंबी टांगों वाले। ये देखिए इधर भी है वो डिफरेंट कलर का। ये देखिए वो खाना खा रहा है। नो आजिल अंदर। नो आजिल साहब नहीं बेटे। ये क्या है, इसका नाम क्या है, क्या बोलते पता हैं? नहीं यार क्या है ये। आजिल साहब आओ। मोर है? नहीं है यार, मोर नहीं है। मोर ही है। ये देखो वो सामने क्राउन क्रेन है ये। वो लंबी लंबी टांगों वाला है ना। ये छोटी सी वो है। पापा इसको क्या बोलते हैं? हाँ? इसको क्या बोलते हैं? यार इसको तो आपको पता होना चाहिए ना, ये क्या है। ओए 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 देखो कितने करीब आ गया। ये देखो तुझे। ये ऑस्ट्रिच है ना, ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच है ना ये शुतुरमुर्ग बोलते हैं। अगर हैंड नहीं लगाना हमने। ये रिया ये है। देखो और भी बेबीज हैं। चलो आगे। ओए किधर भी है, ये देखो। ये देखिए आप सब, ये देखो मम्मी, ये भी देखो कितनी लंबी है यार, कितना प्यारा है। ये फ्लिंग बर्ड है। वो सारे डक्स ही है ना। ये सारे डार्क कलर और भी कलर हैं। मोर है। वो देखो उन्होंने वो अपने पर फैलाए हुए हैं, पर अभी काफी दूर से नजर तो नहीं आ रहा सही से, पर वो करीब से भी हम दिखा दें। आज सब आ रहे थे आपको, वो देखो दो हैं। सब आप इंजॉय कर रहे हैं? जी यस बोलते हैं ना यार। ये देखें ये भी मैक्वा है। वो भी डक्स है ना। वो भी डक। हाँ ये देखो इधर भी है। ये नेस्ट है ना। आज साहब इधर आओ, ये देखो, ये देखो बेदार साहब, ये देखो। आजिल आ जाओ। ये देखें ये भी पिकॉक है और ये कितने खूबसूरत रंग का है। ये देखें, ये जब अपने पर फैलाता है इतना हसीन लगता है ना, ये बहुत प्यारा। ये देखें वो खाना भी खा रहे हैं। ये पिजन भी आ गए इनके पास। आजिल साहब आप इनको बताओ, आपको अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है इधर? ओ उड़ गई है। चलें कोई बात नहीं है, चलो आओ। आजिल साहब आगे मोर है और वो देखो छाँव में छुप रहा है ठंडी जगह पे। और ये इनके नेस्ट हैं। नेस्ट हाँ, हर ट्री पे हर दरख्त पे उन्होंने लगाया। यहाँ पे सोते हैं, इनके घोंसले हैं, तो यहाँ पे वो आके सो जाते होते हैं, रेस्ट करते हैं। वो भी इनका घोंसला पड़ा। बताओ आजिल साहब क्या करते हैं? यार वीडियो बना रहे हैं ना, आप बोलो ना, साथ साथ बोलो ये क्या है वो क्या क्या है। कर रहे हैं? वो इधर भी बैठा होगा। मम्मा वहाँ पे चलो, वो जो लोग जा रहे हैं। बैठो आप भी बनाओ, बैठो भैया भी बैठेगा, आप भी बैठो। आओ बहनों बनाओ, बैठो। तस्वीर लगा ना। चलो गुजरो गुजरो, तो चलो गुजरो भाई क्या। खड़े हो जाओ। आ जाओ।
हाँ। इधर छुप के बैठा होगा, इधर ठंडी जगह पे वो अपने घोंसले में बैठा होगा। 15 मिनट भी होगी। हाँ है ना? हाँ मैं नहीं लंबी फिर तुम धोबना नहीं हाँ आ जाओ आ जाओ। और थले उतर जाएंगे परले परले। ना बनाया है ये। अगर आराम से आस्ता जाते हैं। ये देखिए मोर कितना खूबसूरत है। ये देखिए, ये देखो कितना करीब हमारे आ गया, तो देखो कितना प्यारा लग रहा है। हाँ जी, क्या करूँ? उसने मम्मा की फिंगर, वो गुमसुम होके बैठा हुआ है छाँव में। वाइट कलर के कोकोटो पैरेट है। ये जोड़ा जोड़ा बैठा हुआ है। से कॉकटेल भी बोलते हैं। हाँ जी पापा ये इनका ये जो घोंसला बनाई कर पापा यूं सोते हैं इनका ये जो डब्बा बनाता बोल वो इनका आज़ाद साहब को बड़ा पता है। वो देखो छोटे छोटे हैं, वो देखो है ना। हाँ ये देखो ये कितने प्यारे हैं। प्यारे कलर हैं इनके। वो बड़े थे और ये छोटे हैं। आज साहब का मजा आया इधर, कितना मजा आया। किस किस को मिस कर रहे हो? ओ आज़ाद साहब के काम देखें। ये देखें, ये मैकवा उन्होंने बहुत ज्यादा, ये पेड़ लगा हुआ है। हाँ जी। कौन सा? ये समझ रहा था कि वो पैरेट इधर बैठा हुआ है, पर उन्होंने वो वैसे बनाया हुआ है ना, आर्टिफिशियल है। हाँ, ये वो आर्टिफिशियल दीवारों पे बैठते हैं ना, तो इसलिए शायद ये मोर है। और वो वाइट कलर की भी है यार, वो तो बिल्कुल नेचुरल वाइट है। और ये देखिए इसके कितने सारे कलर हैं। ये मल्टी कलर है। ये मल्टी कलर्स की है और ये वाइट कलर की है। ओए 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 वो देख, शायद वो फैला रही है मगर नहीं। चलो आज़ाद साहब फोटो बना लो। ऐसा भी इधर इसके पास नहीं। इधर निकल गई वो। चलो चलो बात साजल बहुत खुश हो गया। आज ये भी बर्ड है यार। आज वो देखो उसकी टेल कितनी लंबी है ना, कितना प्यारा कलर है ना उसका। वो तंग नहीं करते यार। आजा तंग नहीं करते वो आगे के वक्त। आजा सा ये देखो, ये सारे कॉकटेल ही हैं। ये देखो कितने वो आजा सा हैंड नहीं करना। आजा लो तंग नहीं करना, कट ही कर देंगे। आजा नाम बहुत सारा। तो आज की मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, और ज़रूर मुझे कमेंट्स करके बताना, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।